everyone. Welcome to Mr. and Mrs. G. G. On YouTube. गटिया था बहुत. आज का टॉपिक है जब वी मेट. जब वी मेट. Yes. कि हम कैसे मिले, कैसे हमारे बीच में प्यार शुरू हुआ, अच्छे फ्रेंड्स हो गए, फिर लव स्टार्ट हो गया, सब चीजों के जवाब आज आपको मिल जाएंगे. Yes. उससे पहले कोई एक सीक्रेट रिवील कर दीजिए. एक सीक्रेट ये है कि हम दोनों जब एक दूसरे को मिले, आई थिंक वी वर डेटिंग समबडी एल्स. या वी वर बोथ डेटिंग डिफरेंट पीपल. या और सबको लगता है कि हमारी लव स्टोरी जो है वो हमारे शो से शुरू हो गई थी, बट दैट्स नॉट ट्रू. तब हम सिर्फ दोस्त थे. सो बेसिकली ट्विस्ट इस व्लॉग में ये है कि हम सारी जितने भी क्वेश्चंस हैं जो आंसर करेंगे वो अलग अलग बैठ के करने वाले हैं, क्योंकि आपको फिर दोनों वर्जन मिल जाएंगे स्टोरी के कि ये क्या सोच रहा था और मैं क्या सोचती थी और सच क्या था, वो आप लोग खुद डिसाइड कर लेना. ओके, लेट्स बिगिन. वी मेट फॉर द फर्स्ट टाइम at the shoot of Meri Aashiqui Tumse Hi. Throughout the show, we were always meeting in group. Aisa kabhi hua hi nahi hoga throughout the show ki main aur Gautam akele bhi ek baar bhi mile hon. Actually, I wasn't shooting for many days and I was suddenly called for the shoot. And as I went there, there was this new entrant, which was Smriti, of course. I had just broken up with my girlfriend that day, by the way. So, I will never forget that day. I come there and I was not in the right mood. They were taking so much time shooting and it was some big, I think, marriage scene or something. The whole day had gone. They'd hardly shot with me. It was getting late. I threw a tantrum for the first time in the shoot. I said, you need to shoot my parts first because I want to go. And that's what happened. And I don't know what kind of an impression I must have left on her. Love at first sight, I don't think so. And aisa kuch instant attraction bhi nahi tha. I mean, of course, I always knew that he's a very nice guy. Of course, tabhi aap dost bhi hote ho. Love at first sight wasn't possible because the day I met her, I'd just broken up with my girlfriend. I can't be that bad a guy who just starts eyeing girls the day you break up. No, that's not the reason. It's just that it wasn't love at first sight. पर एक बात मैं आपको बताना चाहती हूँ जो डेफिनेटली गौतम ने आपको नहीं बताई है, और वो कभी इस बारे में सच बोलता ही नहीं मुझे, कि उसके सारे के सारे फ्रेंड्स मुझे बता चुके हैं दैट ही हैड अ क्रश ऑन मी, ऑल्दो उसने कभी मुझे ऐसा शो नहीं किया है. अब आप किसी से मिलते हो, मतलब सेट पे होते हैं और आप उसी की आके बार बार बात करते हो अपने फ्रेंड से, तो कुछ तो गड़बड़ है. जब उसके फ्रेंड्स ने मुझे सब बताना स्टार्ट किया, आई सेड गौतम कम ऑन टेल मी, यू यूज्ड टू लाइक मी, यूज्ड टू लाइक मी. यू नो व्हाट हिज आंसर वाज, ही इज लाइक, if liking level is from here to here, then I used to like you this much. गजब बेइज्जती है. Yeah, this next question is very tricky. I don't know how many men fail at that, but I definitely do. I have no idea who said I love you first. I love you type का अब कोई बोलता नहीं है. मतलब ऐसे अब हम एक दूसरे को रोज बोल देते हैं I love you. ऐसा नहीं है कि पहली बार I love you कोई फूल लेके आएगा. वैसे तो होता भी नहीं है ना. I do remember the first kiss and all. मुझे first kiss जरूर याद है. हम लोग एक दोस्त के घर में थे और कुछ एक moment हुआ. एक kiss हो गई थी first time. But after the show was over everything. तो उसके बाद हुआ था ये. I love you शायद कुछ नहीं याद. First date. When was the first date? Yeah. I'll do you one better. What was the first? मेरे को नहीं लगता गौतम को बिल्कुल भी याद होगा, but मुझे अच्छे से याद है. Did we go for a movie or? Yeah, I don't remember what was the first date. I'm being very honest. I don't remember. So after this, apparently the first kiss that I told you about, उस first kiss के बाद हुई थी हमारी first date. Gautam had messaged me and everything that let's meet, let's go for a movie. और उस time movie release हुई थी Kapoor and Sons. एक दो हफ्ते हो गए थे उसको release हुए. I still remember. This was around end of March 2016. मुझे dates बहुत अच्छे से याद रहती हैं. So we had gone for a movie that time. उसने मुझे फिर बोला था कि हाँ movie देखते हैं. So yeah, that was our first date. जो गौतम को बिल्कुल भी नहीं याद होने वाला. And अगर आप लोगों को मैं बताऊँ उसकी एक असलियत, वो चार दिन पहले मेरा birthday भूल गया था. My birthday is on 6 July, but he actually thought it's on 5 July. अभी चार दिन पहले, पर मैं लड़ी नहीं उससे. मैंने कहा चल छोड़. But anyway, he's so bad with dates. Finally, a question which I win. Okay, he did obviously, but I pushed it. To be honest, और ये सारी लड़कियों को करना पड़ता है beyond the point because
हमारी उम्र हो रही है, उम्र निकल रही है, जवानी के दिन निकल रहे हैं, बच्चे पैदा करने, व्हाटएवर, लाइक वी हैव अ थाउजेंड थिंग्स ऑन आवर माइंड. और ये लड़के तो ढीले पड़े रहते हैं हमेशा, इनको तो पड़ी ही नहीं है कि बुढ़े भी हो जाए तो ठीक है. Let me tell you my side of the story. I kept thinking that, you know, it's time that we move ahead and I got that feeling that she is the right person. But there was something in the back of my mind which for the first time kept telling me, though I'd been in so many relationships, I mean, a very long-term relationship earlier, this is the one and I should get married. And I kept toiling about it for a while, and I did ask my mom to get me, you know, help me choose a little ring which I kept carrying along with me many times, and I kept wondering, when is this going to happen? So my parents were obviously very actively looking for guys ki shaadi kar lo, ab kar lo, ab kar lo types. Aur mera aur Gautam ka scene ho chuka tha tab tak, to maine kaha yaar yahan to, but it was too early in a relationship, to maine kaha yaar aisa aisa scene hai, mere ghar mein ke ladke dekh rahe hain. Usko pata hi tha ki they are actually looking for guys. Ghar mein bataya nahi tha ki kuch hi mahine hue hain relationship ko, abhi bol dungi to piche pad jayenge shaadi. Thodi tricky si situation ho gayi thi basically. My birthday was coming up and we decided to go for a trip to Goa, and all my friends were coming, and that's the time when I decided, let me surprise her. I didn't tell any of my friends. So usse pehle wo apni mom ko mere ghar Delhi leke aa gaya tha, and she had already met my parents, and humne plan bana liya tha ki we'll all go and celebrate in Goa. Ab jaane se 2-3 din pehle I told my mom ki Gautam ka birthday hai, mamma hum sab Goa ja rahe hain. And my mom was like, nahi क्या मतलब तुम्हारी शादी थोड़ी हो गई है या एंगेजमेंट तक नहीं हुई है, चल पड़े हो हनीमून मनाने, ये वो जो भी जैसे होती है इंडियन मदर्स. फिर मैंने अपनी मम्मा को बोला, मम्मा सारा प्लान बन चुका है यार, मैं एक दिन के लिए जाऊंगी बस, उसके बर्थडे पे विश करके आ जाऊंगी, बट आई कांट लीव हिम अलोन, इट्स हिज बर्थडे, इट्स नॉट फेयर. तो मैंने टिकट विकेट कराई, यानी कहा चाहिए कर लेंगे, बट ही सो स्मार्ट, ही प्रपोज टू मी दैट. आई हैड एक्चुअली हिडन इट विद अ केक एंड स्टफ लाइक दैट राइट एट द बेड. होटल वालों ने इसके लिए केक भिजवाया, फ्लावर्स भिजवाए, एवरीथिंग इन द इवनिंग. वी सेड वाओ सो नाइस एंड वेरी नाइस हॉस्पिटैलिटी एंड एवरीथिंग. फिर हम लोग रात को पार्टी करने गए, और बहुत लेट तक पार्टी करी, 3-4 बज गए रात के. सो वी केम बैक टू द रूम, पार्टी वार्टी करके टायर्ड एंड ड्रंक एंड एवरीथिंग. देयर वाज अनदर फ्रेंड ऑफ माइन हु वाज विद मी, अमन. She was walking ahead and I kept telling Aman that, because I knew that she was going to reach there and figure this out. I didn't want Aman to be there when she actually finds a ring over there. And I kept telling Aman, Arey, tu idhar se jana, tu idhar se jana. Arey, main andar se chale jaunga na ek minute mein. Just forget it. We went in there and she reached before us and she opened and she saw, and Aman was right there and he was like, oh no, oh no, oh no. And Aman had to run away. I said, yeah, that's what I was telling you, dude. और मैं देखती हूँ बेड पे फिर से केक पड़ा हुआ है और फ्लावर्स पड़े हैं, वो कितना खिलाएंगे, ये पागल हो गए हैं क्या होटल वाले. बट वेरी स्वीट ऑफ देम, अच्छा इन्होंने कोई गिफ्ट भी दिया है. और मैंने गिफ्ट खोला, क्या चीज है ये, कफलिंग्स दी है इसको, ये इसको क्या चीज दे रही, कोई की चेन है क्या है. और फिर मुझे लगा मैंने निकाला, इनका तो प्रपोजल हो रहा है और मैं क्या बोली जा रही हूँ. और फिर मैंने पीछे देखा था, ये स्माइल कर रहा है, अच्छा बेटा तू प्रपोज कर दिया तूने मुझे. उसके बाद नथिंग, इट वॉज अ नाइस मोमेंट ऑफ कोर्स, एवरी गर्ल विल ऑलवेज रिमेम्बर. मुझे नहीं पता इसको याद भी है कि नहीं, बट ऐसे हुआ था एक्जैक्टली. नेक्स्ट डे सब फ्रेंड्स ने कहा हमारे सामने तो प्रपोजल हुआ ही नहीं. So we did a whole underwater video where he's again giving me the ring, and it's a beautiful video. We had put it on our Instagram also when we got officially announced that we are engaged. इतनी फनी फाइट थी ना हमारी कि मैं बता नहीं सकती. आई डोंट थिंक गौतम को याद भी होगा, बट देखो मैं तो लड़ने वालों में से हूं नहीं, तो इसलिए फर्स्ट फाइट मुझे कैसे याद आएगा. you know, मैं तो, मेरे को कोई चीज फाइट लगती नहीं है ऑनेस्टली. कई चीजें मैं भूल चुका हूँ, पर फर्स्ट फाइट जैसी चीज मेरे लिए आज तक हुई नहीं है. छोटी मोटी ऐसी बातें होती रहती जिसमें हम कभी कभी एक दूसरे से कुछ देर के लिए बात नहीं करते हैं, बट दैट्स अबाउट इट. आई डोंट थिंक वी हैड सम फर्स्ट फाइट एज सच. एक दिन मैं गौतम के घर पे आई हूँ. आई डोंट नो इफ आई शुड बी रिवीलिंग दीज थिंग्स और नॉट, बट इट्स ओके. आई थिंक मॉम डैड थे नहीं, गौतम के पेरेंट्स, दे वर आउट ऑफ स्टेशन. मैं उसके घर पे इतना नहीं आती थी, वी यूज्ड टू मीट आउटसाइड ओनली. सो वी वर लाइक ओके, वी हैड अ होल नाइट प्लान्ड एंड एवरीथिंग, एंड वन ऑफ हिज फ्रेंड वाज आल्सो ओवर. सो हम लोग बैठे हैं वो, एंड दैट्स द फर्स्ट टाइम आई एक्चुअली सॉ हिज रूम एंड एवरीथिंग. और मैंने देखा, और मैं जब आई हूँ
पूरी एक्स गर्लफ्रेंड की फोटोज लगी हुई है कमरे में. माय माय द प्लॉट लाइक माय ग्रेवी थिकन. एंड आई वाज लाइक व्हाट, लाइक इज ही क्रेजी. पहले मुझे लगा दूर दूर से दिख तो रही है फोटो, पर कैसे देखूं पास जाके, वो भी वियर्ड लगेगा. पर अगर इसने गर्लफ्रेंड की लगाई है तो इसमें बिल्कुल तमीज नहीं है. एंड दिस इज नॉट डन. सो इट वॉज लिटरली नॉट जस्ट अ फाइट, आई लिटरली ब्रोक अप विद हिम. थोड़ी देर बाद मैंने कहा यार मेरे को ना ठीक नहीं फील हो रहा, आई वांट टू गो बैक. आई वांट एंड आई वेंट टू माय फ्रेंड्स प्लेस. आई डिडंट वांट टू गो बैक अलोन घर. तो वैसे दिल नहीं टूट जाता एकदम से कि यार कोई चाहिए दोस्त चाहिए. तो मेरी एक फ्रेंड है जो माय बेस्ट फ्रेंड स्टेज नियर बाय, सो आई वेंट टू हर प्लेस एंड आई स्टार्ट क्राइंग वहां जाके. यार ये क्या बदतमीजी. एंड गौतम डिडंट अंडरस्टैंड ओनली उस टाइम की क्या हुआ, बिकॉज आई डिडंट फाइट विद हिम. आई जस्ट लेफ्ट कि यार नहीं नहीं आई एम ओके वो करके मैं फ्रेंड के घर जाना चाहती हूँ. सो इज लाइक ओके ओके लेट मी ड्रॉप यू, लेट मी ड्रॉप. इसने मुझे ड्रॉप कर दिया, मैंने कुछ बोला नहीं. फिर ये सब बात हुई नेक्स्ट डे. देन आई हैड टू टेल हिम, मैंने मैसेज जैसे इसमें लिखा कि यार व्हाट इज दिस, दिस इज वेरी डिसरिस्पेक्टफुल, आई डिड नॉट लाइक इट व्हाटएवर. एंड इफ यू आर ट्राइंग टू टेल मी दैट शी इज स्टिल इंपॉर्टेंट, जो भी कहानियां होती हैं बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की वैसी वाली लड़ाई. एंड दैट वाज आवर फर्स्ट फाइट. एंड ही वाज लाइक oh shit, I didn't even realize those pictures are there. वो तो ऐसी पड़ी हुई है, collage लगे हुए हैं उसमें, उसकी फोटो है या whatever. Apparently, I don't know now, that's what he said, that we men don't even realize where things are kept and all. Why will I do that to you and all? And it's so stupid of me. So he obviously apologized. He said that I was being stupid and I didn't pay attention, but anybody would feel bad. I think he discussed with his friends also and they all said, yeah, you mad or what? So of course, I think I remember that was our first fight, yeah. I just don't feel it's worth wasting any of our time in fighting, because there's so much good, there's so much love, there's so much fun. Luckily now we have so many followers watching us, so I guess fighting is not happening yet. Aisa kuch major disliking wali cheez hai nahi. He speaks so less. So less, I mean, on camera he's fine, क्योंकि उसको बहुत पट्टी पढ़ा के मैं लाती हूँ, तू भी बोल, तू भी बोल, तू भी बोल. But otherwise, he speaks so less, like I'm always pushing him. कभी कभी बात करते रहो, जवाब ही नहीं आता. अब समझ ही नहीं आया कि सुन लिया है बंदे ने, उसके बाद रिप्लाई नहीं किया या सुना ही नहीं है. I can say that the huge price which you call you pay for fashion is something I really don't like what she has to do. I don't mean literally money, I just mean like doing things to yourself for fashion. Looks, everything's perfect and about her, 10 out of 10. So sometimes I just ask a question, find my own answers and tell myself. So that's I think one thing that I don't like about him, because he speaks so less. Aur haan, shaadi se pehle to matlab banda, main iske paas drive kar kar ke aati thi, shoot apni khatam kari hai, wahan se 1 ghante set se ghar pahunchi hu, ghar se 1 ghanta laga ke iske ghar pahunchi hu, aur ye aise padha hai. Baby, I can't open my eyes. मैं कहती हूँ यार उठ के तो बैठ जा 5 मिनट, चल मैं थोड़ा कह रही हूँ कि उछल कुछ कर, सुन तो ले मेरी बात, देख तो ले मेरी आंखें. सो वंस और ट्वाइस आई लेफ्ट द हाउस. आई वाज लाइक इफ यू कांट गेट अप देन लेट मी लीव, मुझे बुलाया क्यों है. मैं चली गई हूँ, घर के आधे रास्ते पे पहुंच गई हूँ, उसका फोन आया, हैव यू लेफ्ट. आई थिंक यू डिजर्व अ सैल्यूट फ्रॉम माय साइड. व्हाट डू यू एक्सपेक्ट, मैं तेरे को बोल के आई हूँ, तुझे बाय बोल के आई हूँ. सो ही इज सो लॉस्ट अ टाइम. Let me start by being simple first, then we'll get complicated. Simply, I think she's the most beautiful person on earth. Not only, by her appearance, her person she is. She's so amazing. She's so nice. There's so much to always learn and grow in this whole relationship. Okay, so what I like the most about Gautam is that he's a very calm and composed person. अच्छा मुझे लगा पीछे खड़ा है. हाँ, सो नो मैटर व्हाट द सिचुएशन इज, ही विल ऑलवेज काम मी आल्सो डाउन. लाइक आई पैनिक अ लॉट समटाइम्स, आई बिकम लाइक हाइपर एक्साइटेड एंड ऑल, कि ओ ये हो गया अब क्या करें, छोटी चीज का भी मतलब बतंगड़ बना देती हूँ मैं. बट गौतम इज वेरी लाइक ही इज जस्ट द ऑपोजिट ऑफ मी. बट आई थिंक दैट्स द बेस्ट पार्ट अबाउट अस, दैट इफ आई एम सो एक्साइटेड, ही इज दिस काम पर्सन हु विल लाइक हैंडल एवरीथिंग. एंड विद हिम आई ऑलवेज फील सो सिक्योर, लाइक he'll take care of it. He's not this person who will run away from the situation. He's this person who will be like, I will sort it out for you. You just relax. So I think I really like that about him. There's so many qualities in him, to be honest. Like, I'm not just his wife, I'm his biggest fan, I feel. But, shit. Why am I crying?
That's love. She doesn't have anything to hide. वो जो भी मन में आए वो बोल देगी, जो वो सोचती है बोल देगी, कोई झिझक नहीं है. वो तो कैमरे पे भी दिखता है कि जब वो जब YouTube वगैरह के लिए ब्लॉग्स भी बना रही होती है, जो भी कर रही होती है, वो जैसी है वैसे ही वो है. वो खुश है और उस तरह से ज़िंदगी जीती है. वो बहुत ही एक अच्छी चीज़ है, विच आई रियली लाइक अबाउट हर. मुझे लगता है कि हर एक छोटे छोटे चीज़ पे जो मज़ा उठाना, उसे इंजॉय करना, उसका लुफ्त उठाना, that's amazing about her and I enjoy that. That was the end of the segment. I hope you like. There are some questions hai mere paas puchne ke liye. Kuch? You asked me two questions, even I have to ask you. Okay. So tell me something, ki aisa kya hai is hamari shaadi hone ki wajah se ki aap meri wajah se khas kar you think you are restricted to do, aap nahi kar pa rahe. I don't think aisa kuch bhi hai jo main nahi kar pa rahi hu. Because I think Gautam is more than happy when he sees me doing things, like if I'm out with my friends or if I have to go meet my parents or go out or even go on a trip or whatever. But he is more than happy and excited when he sees me excited about something. So I don't think I'm missing out on anything. Bataclips ke se mai kuch aur karne ka irada aur maine piche pad gaya. Bataclips lag bhi nahi raha abhi. Acha theek hai, so let me take the compliment. Yay, I've done a good job. Main kehna chahta hu ki मेरी लाइफ में ऐसी बहुत सारी चीजें हो रही हैं जस्ट बिकॉज यू आर देयर, जो शायद कभी नहीं होता और मुझे एक्सपीरियंस भी नहीं होता और मुझे पता भी नहीं होता. फॉर इंस्टेंस व्हेन यू नो यू सेड वी गॉट टू मेक सम फन वीडियोस फॉर इंस्टाग्राम एंड वी गॉट टू मेक सम व्लॉग्स फॉर यूट्यूब एंड ऑल दीस थिंग्स, देख रहा हूं ये क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, मतलब इससे क्या फायदा होगा. बट इट्स अ लॉट ऑफ फन गोइंग फॉर हॉलीडेज, पिकिंग यूनिक प्लेसेस, नॉट केयरिंग, मेकिंग श्योर हाउ उस दिन जाना है और किसी तरफ ट्रिप बन जाता है. इट्स योर एनर्जी, इट्स मोर देन माइन एंड दैट इज अमेजिंग बिकॉज आई लव ट्रैवलिंग. निकलने से लविंग, नॉट जस्ट लविंग ट्रैवलिंग, यू लव टू लिव, यू लव टू एंजॉय, यू लव टू मेक मी लिव, दैट्स द बेस्ट पार्ट ऑफ इट. कम ऑन, इन एक्साइटमेंट, आई शुड फॉरगेट, एक्साइटेड मेक्स एवरीबॉडी एक्साइटेड. मेरे ना पैर में बड़ा दर्द हो रहा है, इसलिए मैं एंजॉय नहीं कर पा रही है बातें, पर इसने बहुत सही बात बोल दी है मेरे बारे में. थैंक्स. हाँ, और हमारी लाइफ में भी रोज कुछ ना कुछ एक्साइटमेंट होना होता रहता है. अगर आप लोगों को हमारी लाइफ के बारे में और कुछ जानना हो तो प्लीज डू आस्क अस, वी विल लाइक टू शेयर एंड टेल यू. बकवास मत कर देना कमेंट्स में, कई लोग बहुत गंदा लिख देते हैं, मुझे गुस्सा आ जाता है. तो अच्छी बातें लिखनी है, पॉजिटिविटी नहीं फैला सकते तो चुप रहो, बिल्कुल चुप, लेकिन अब बुक मत करो यार प्लीज. और लाइक कर लो, शेयर कर लो, कमेंट कर लो, सब्सक्राइब कर लो. अच्छी अच्छी बातें किसको सुनना अच्छा नहीं लगता है ना, वो भी आपका कारमा ही है. हम कभी किसी को जाके बुरा नहीं बोलते, समझे? तो आप लोग भी मत बोलना, ट्रोल करने बैठ जाते हैं कई लोग तो, और जो नहीं करते उनके लिए. और गौतम डिसाइड टू बी ओके ओके, बाय बाय.